हेलो दोस्तों, नमस्कार। आपका मेरे इस चैनल मेडिसिन्स न्यूज़ में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे इस मेडिसिन के बारे में, इस सिरप के बारे में जिसका नाम है मोंटिना एल। मोंटिना एल सिरप एरिस्टो फार्मास्यूटिकल कंपनी का बहुत ही शानदार और बेहतरीन प्रोडक्ट है। ये बहुत ही फेमस मेडिसिन है अपने गुणों के कारण। बात करेंगे मोंटिना एल सिरप के यूजेस, बेनिफिट, प्राइस, कॉम्पोजिशन की पूरी जानकारी। सबसे पहले बात करेंगे मोंटिना एल सिरप के बेनिफिट के बारे में। मोंटिना एल सिरप बच्चों में होने वाले कफ और कोल्ड की बहुत ही बेहतरीन दवा है। बदलते मौसम के कारण बच्चों में जुकाम, खांसी, चेस्ट कंजक्शन, गले में खराश होना, बलगम होना, जमावट होना, निमोनिया की शिकायत होना, इन सारी समस्याओं में आप लोग इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही बेहतरीन मेडिसिन है जो कि बच्चों में होने वाले कफ और कोल्ड को बहुत ही जल्दी ख़त्म कर देती है, हमेशा हमेशा के लिए। आइए अब हम बात करते हैं इसके अंदर डले हुए कंपोनेंट के बारे में। तो इसमें मोंटिलक्वास्ट सोडियम पड़ा हुआ है 4 मिलीग्राम में। इसके अलावा लियोसिट्रिजिन डिहाइड्रोक्लोराइड डला हुआ है 2.5 मिलीग्राम में। ये एक फ्लेवर्ड बेस्ड सिरप है जो कि बच्चों के कफ और कोल्ड में आपको बहुत ही अधिक फ़ायदा पहुंचाता है और उनको बहुत ही जल्दी ठीक कर देता है। अब हम बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में। तो 35 रुपीज़ में आपको ये 30 ml के सिरप कहीं से भी मिल जाएगा। कहीं से भी आप इन्हें परचेज़ कर सकते हैं, खरीद सकते हैं। एक्सपायरी की बात करें तो लगभग 1 से 2 साल की इसमें आपको एक्सपायरी मिल जाती है। हमेशा एक्सपायरी देखने के बाद मेडिसिन का इस्तेमाल करें, मेडिसिन का यूज़ करें। अब हम बात करते हैं इसका यूज़ करने का क्या तरीका है उसके बारे में। इस सिरप का इस्तेमाल करने से पहले आप अपने डॉक्टर का परामर्श ले सकते हैं, डॉक्टर की सलाह ले सकते हैं। इस सिरप का इस्तेमाल बच्चे के वेट के हिसाब से, एज के हिसाब से डॉक्टर आपको प्रेस्क्राइब करेंगे। उसके बाद आप बच्चों के लिए इसका यूज़ कर सकते हैं। बात करेंगे अब इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो अगर आप लोग इस मेडिसिन का बहुत ज़्यादा मात्रा में यूज़ करते हैं तो नोशिया, लिवर इन्फेक्शन, स्टमक पेन, ये सारी समस्याएं आपको हो सकती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद। जय हिंद।